हाय दोस्तों, आप सब लोग कैसे हैं। इस चैनल पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग सीखेंगे वर्णमाला और उनकी परिभाषा, उनके प्रकार, और हम लोग सीखेंगे व्यंजन को उच्चारित करते समय जो आवाज़ आती है मुख से, वो किसके स्पर्श से आती है। चलिए हम लोग सीखेंगे इसमें वर्णमाला स्वर और व्यंजन दो भेद हैं। आगे हम लोग सीखेंगे स्वर कितने होते हैं और व्यंजन कितने होते हैं। चलिए शुरू करते हैं। वर्णमाला की परिभाषा। हिंदी भाषा के वर्ण समूह को वर्णमाला कहते हैं, जैसे नमन, मटर, कलश आदि। वर्ण के दो प्रकार होते हैं, आप लोग देख सकते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर जिन वर्णों के उच्चारण में दूसरे वर्ण की सहायता नहीं ली जाती है उन्हें स्वर कहते हैं, जैसे आ, ई, ओ आदि। हिंदी वर्णमाला में कुल 11 स्वर हैं। आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे स्वर की संख्या लिखी हुई है। आ, ई, उ, री, ए, ओ, अन, आह। ये 11 स्वर थे। व्यंजन जिन वर्णों के उच्चारण हेतु स्वर की सहायता लेनी पड़ती है उन्हें व्यंजन कहते हैं, जैसे का प्लस आ। का में हलंत है, प्लस आ मिलके ये का बनेगा, बराबर का। दूसरा है पा में हलंत प्लस ऊ। हमको पू लिखना है तो छोटा ऊ लगेगा तो हो जाएगा पू आदि। अब व्यंजनों की संख्या 36 होती है, पर श्रा जो है वो भी व्यंजन में मिलता है, तो श्रा को हम लोग लिखेंगे 36 प्लस 1। व्यंजनों की संख्या 37 होती है। अब व्यंजन को हम उच्चारित करेंगे। उच्चारण स्थल मतलब मुख से जो हम लोग बोलते हैं वो आवाज़ किसके स्पर्श से निकलती है, हम लोग इसमें सीखेंगे। चलिए देखते हैं। का, खा, गा, घा, अंगा, ये का वर्ग हैं, ये व्यंजन कहलाते हैं। ये संख्या में 5 होते हैं और इनको बोलते समय हम लोग जो बोलते हैं उनकी आवाज़ कंठ से आती है, अर्थात गले से। इनको उच्चारित जब हम करते हैं, मुख से बोलते हैं, तब इनकी आवाज़ गले से आती है। चलिए देखते हैं कैसे। का, खा, गा, घा, अंगा, ये जब हमने उच्चारित किया तो इसकी आवाज़ कंठ से आई है इनको बोलते समय। अब आगे हम लोग देखते हैं। चा, छा, जा, झा, इया, ये चा वर्ग के अंतर्गत आते हैं। ये संख्या में 5 होते हैं। इनको बोलते समय हम लोग तालु का स्पर्श करते हैं। चलिए देखते हैं। चा, छा, जा, झा, इया, इनको बोलने में हमारा तालु का स्पर्श हुआ है। में टा, ठा, डा, ढा, अड़ा, ये टा वर्ग के अंतर्गत आते हैं। और इनको जो हम लोग बोलते हैं, जो स्पर्श निकलता है मुख से, उसे हम मूर्धा स्पर्श कहते हैं। टा, ठा, डा, ढा, अड़ा, इसमें को बोलते समय हम लोगों की मूर्धा स्पर्श निकला है। ता, था, दा, धा, ना, ये ता वर्ग के अंतर्गत आते हैं। ये संख्या में 5 होते हैं। इनको बोलते समय हमें दांत का स्पर्श करना होता है। पा, फा, बा, भा, मा, ये पा वर्ग के अंतर्गत आते हैं। ये इनको बोलते समय हम लोग ओंठ का स्पर्श करते हैं। चलिए देखते हैं कैसे। पा, फा, बा, भा, मा, इनको बोलने में हम लोगों को ओंठ का स्पर्श हुआ है। का से मा तक ये स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। या, रा, ला, वा,
ये अंतस्था होते हैं और इनको उच्चारित करते समय हम लोगों का स्वर व व्यंजन के मध्य, इनका उच्चारण जो होता है स्वर और व्यंजन के मध्य का होता है। चलिए देखते हैं। या, रा, ला, वा। इसकी जो आवाज़ थी ये स्वर और व्यंजन के बीच की आवाज़ थी। सा, सा, शा, हा, ये ऊष्म व्यंजन कहलाते हैं। ये संख्या में 4 होते हैं। इनको बोलते समय जो मुख से आवाज़ निकलती है वो गर्म आवाज़, गर्म वायु के साथ निकलती है। चलिए देखते हैं हम लोग कैसे। जैसे बोलना शुरू करते हैं हम लोग। शा, सा, सा, हा। इनको बोलने में गर्म वायु का स्पर्श हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। छा, त्रा, ज्ञा, स्रा, ये संयुक्त व्यंजन होते हैं। ये 3+1 होते हैं। ये 2 व्यंजनों के मेल से बनते हैं। चलिए देखते हैं कैसे। एक का प्लस शा, षटकोण का शा, का में हलंत प्लस शा, ये दोनों मिक्स होके व्यंजन मिल के छा बनाते हैं। ता प्लस रा, ये त्रा बनता है। जा प्लस ञा, इनको ये 2 का मेल होता है तो ज्ञा बनता है। शा प्लस रा, इनके मेल से स्रा बनता है। दोस्तों आज हम लोगों ने सीखा वर्णमाला, वर्णमाला की परिभाषा, वर्णमाला के प्रकार, स्वर व्यंजन और व्यंजनों को कैसे उच्चारित किया जाता है। मुख से उच्चारित बोलते समय मुख से किसके स्पर्श से आवाज़ आती है, ये आज हम लोगों ने सीखा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करें। बाय बाय।